अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल DGK7। जी हाँ, ये बात सच है दोस्तों कि आप सोलर पर फ्री फ्रिज चला सकते हैं, वो भी सारा दिन। इसके लिए मैंने वीडियो बनाई है, आप अपनी आंखों से देख सकते हैं। ये मेरे पास एक UPS लगा हुआ है और ये वापडा की भी प्लग मैंने निकाल रहा हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि ये बात सच है या झूठी है। इसके अलावा जो UPS का स्विच लगा हुआ है मेन वाला, जहाँ से बिजली आती है वापडा वाला, वो भी मैंने निकाल लिया है। अब मैं आपको स्क्रीन पर दिखाता हूँ। ये 45-50 वाट इस वक्त चल रहा है, जो मेरे लेट्स वगैरह हैं। अब मैंने फ्रिज का स्विच निकाल लिया स्टेबलाइज़र से। अब ये मेरे पास जो बोर्ड लगा हुआ है ये UPS और सोलर वाला लगा हुआ है। जब मैं इसे ऑन करूँगा तो आप अपनी आंखों से देख लेंगे ये कितना झटका लेता है फ्रिज और ये कितना वाट तक जाता है, उसके बाद स्टार्ट हो जाता है। ये दायरा मैंने लगा दिया, ये देखिए 1170 वाट लेता है। 1170 वाट का मतलब है ये है कि अगर आपके पास 24 वोल्ट वाला कोई भी सेट हो जो 1500 वाट वाला हो तो वो आसानी से UPS के ऊपर ये फ्रिज चल जाएगा। अभी इसका पंखा भी चल रहा है, आप देख सकते हैं। और ये मेरे पास जो फ्रिज है ये आसानी से चलता है, बल्कि सारा दिन चलता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं ये ऑन किया हुआ है, अंदर से लाइट भी चल रही है और ये अंडे वगैरह भी रखे हुए हैं और कुछ सालन भी है, सब्जियां वगैरह भी हैं। ये सारा चल रहा है, ये ख़राब भी नहीं होते। हम इसको बस दिन को चलाते हैं, रात को वापडा जो है ना हम बंद करते हैं क्योंकि ज़रूरत नहीं होती। बस ये दिन को हम चलाते हैं, यही काफ़ी होता है। सारी रात ये कूलिंग रहती है। ये सुबह मैं चला देता हूँ उसको 7 साढ़े 7, ज़्यादा से ज़्यादा 8 बजे तक। ये फिर चलता रहता है, शाम को 5 बजे बंद करता हूँ। तो इसकी कूलिंग होती है, बर्फ़ भी बन जाती है और सुबह तक जो है ना इसकी कूलिंग भी रहती है और बिजली का खर्च 1 रुपये का भी नहीं है। ये ऐसे समझे कि फ्रिज के ऊपर हमारी कोई लोड भी नहीं है, ये ज़ीरो है। जी दोस्तों, बिल्कुल आप देख सकते हैं ये मेरा फ्रिज है। इसके अलावा अगर आप फ्रीज़र भी चलाना चाहें वो भी आसानी से चल जाएगा। ये देखिए, ये अभी 9:10 होने वाले हैं। ये सुबह का टाइम है। ये टाइम इसलिए आपको दिखाया है कि एक फ्रिज मैं इस UPS के ऊपर नहीं चलाता, बल्कि मैं AC भी चलाता हूँ, वो भी 1.5 टन वाला इन्वर्टर AC है। ये कैनवुड कंपनी का 26 के ऊपर इसका टेम्परेचर फिक्स करता हूँ मैं, और जब तक ये 26 नहीं आता उस वक्त तक ये लोड ज़्यादा लेता है UPS के ऊपर। अभी आप देखेंगे स्क्रीन के ऊपर कि ये मेरी इस वक्त लोड है 2240 वाट, यानी कि 2.25 किलो वाट। तो ये मेरी बैटरी 24.6 वोल्ट शो करा रही है। ये इन्वेक्स का मॉडल है VM2, बहुत ही अच्छा मॉडल है। ये देखें, ये 2 बैटरी के ऊपर चलता है। अभी मेरे पास फ्रिज भी चल रहा है और AC भी मैंने चला दिया है। ये वापडा का स्विच दोबारा आपको दिखा रहा हूँ कि इसको मैंने निकाल दिया है। ठीक है दोस्तों, ये देखें अभी ये इसके ऊपर ये 2260 वाट शो कर रहा है। अभी आप सोच रहे थे ये किस तरह चल रहा है, लोड कितनी है और जो है ना बैटरी भी डाउन नहीं हो रही। तो ये देखें, ये प्लेट्स मैंने लगाई हुई हैं। ये दूर से जो आपको नज़र आ रही है छोटी प्लेट्स, ये आप सोच रहे हैं वो ये 150 वाट वाली होंगी। भाई ये 150 वाट वाली नहीं है, ना ही 250 वाट वाली, ये 300 वाट वाली प्लेट्स हैं। और ये 16 प्लेट्स मैंने लगाई हुई है, मतलब 4800 वाट का मैंने सोलर सिस्टम लगाया हुआ घर पर, सिर्फ ये फ्रिज और जो है ना AC चलाने के लिए। क्योंकि आजकल माह रमज़ान है, गर्मियों का मौसम है, तो इसलिए ये मेरा AC भी सारा दिन चलता है और फ्रिज भी चलता है 5 बजे तक। उसके बाद फिर भी बैटरी हमारी बाकी रहती है, जैसे हम जो है ना घर की बाकी चीज़ें भी चलाते हैं, पंखे भी चलाते हैं और जो है ना बाकी चीज़ें भी घर की चलाते हैं। ये देखें, आप चेक कर सकते हैं जो मैंने लगाई हुई है। इसका फ्रेम मैंने खुद बनाया था और ये अच्छा फ्रेम है, हवा के दबाव से भी ये जो ना कहीं भी नहीं जाता, क्योंकि ये बहुत ही वज़नी मैंने बनवाया है। 2-2 प्लेटों का एक फ्रेम बनवाया हुआ है। ये 8 फ्रेम मैंने बनवाए हुए हैं और ये 16 प्लेट्स है मेरे पास 300 वाट वाली। और ये UPS जो है मेरे पास ये इन्वेक्स का VM2 मॉडल है और बहुत ही अच्छा मॉडल है। ये 16 प्लेट्स को आसानी से कंट्रोल करता है और ये सीरीज़ में मैंने लगाई हुई 8 प्लेट को सीरीज़ में, फिर 8 को सीरीज़ बना कर इनको पैरेलल बनाया हुआ है। जो इलेक्ट्रीशियन भाई हैं या जो UPS का काम करते हैं वो समझ जाएंगे, 8x8 पर मैंने इसको बनाया हुआ है। जी दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर दें और लाइक और शेयर कर दें। ये मेरा चैनल है DGK7। इस तरह के मैं मज़ीद वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।